मैं हूँ रचना और आप देख रहे हैं क्रेजी फॉर इजी। आज की हमारी रेसिपी है टेस्टी और इजी किड्स स्पेशल पोटैटो पैनकेक, जिसे हम आलू का चीला भी कहते हैं। इसे आप बच्चों के ब्रेकफास्ट, लंच बॉक्स या इवनिंग स्नैक के लिए इजीली बना सकते हैं। तो आइए बनाना शुरू करते हैं पोटैटो पैनकेक। पोटैटो पैनकेक बनाने के लिए हमें चाहिए 4 बड़े चम्मच बेसन, 2 उबले हुए आलू, 1 शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, ये ऑप्शनल है, थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया, 2 हरी मिर्च बारीक कटी हुई, 1/4 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटी चम्मच चाट मसाला, 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और स्वादानुसार नमक। साथ ही हमें चाहिए पैनकेक सेकने के लिए घी या तेल। पोटैटो पैनकेक बनाने के लिए एक मिक्सिंग बाउल में आलू को अच्छे से मैश या ग्रेट कर लीजिए। अब इसमें ऐड कीजिए बेसन, हरी मिर्च, शिमला मिर्च, हरा धनिया, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक और चाट मसाला। सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिलाइए और जरूरत के अकॉर्डिंग पानी डालकर थोड़ा गाढ़ा घोल तैयार कर लीजिए। इस बैटर की कंसिस्टेंसी हमें सूजी के पैनकेक जैसी ही रखनी है। अब प्री हीटेड पैन पर थोड़ा सा तेल या घी डालिए और लगभग 1 बड़ा चम्मच बैटर डालकर पैनकेक बना लीजिए। एक बार में हम 2 पैनकेक बनाएंगे। जब पैनकेक थोड़ा सा सिक जाए तो इसे फ्लिप कर दीजिए और फिर दूसरी साइड से भी सेक लीजिए। पैनकेक तैयार है। इसी तरह से सारे पैनकेक बना लीजिए। अब इसे धनिया चटनी या टमाटो केचप के साथ सर्व कीजिए। ये बहुत ही इजी और इंस्टेंट स्नैक रेसिपी है जो बच्चों को जरूर पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, ये थी किड्स स्पेशल पोटैटो पैनकेक रेसिपी। आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंसेस हमारे साथ शेयर कीजिए। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को फ्री सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको मेरे नए वीडियोस की रेगुलर अपडेट्स मिलती रहे। तब तक के लिए स्टे हैप्पी and stay crazy for easy।